أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال الله عز وجل وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين صدق اللہ مولانا العظیم۔ قرآن مجید کی ایک بہت ہی عظیم اور مشہور آیت جو اکثر و بیشتر آقا رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کی تعارف کے طور پر پیش کی جاتی ہے وہ آپ کے سامنے رکھی گئی، پھر اسی کو مزید وضاحت کے طور پر پیش کرنے کے لیے سورۃ تغابن جو قرآن مجید کا 64 سورہ ہے اس کی آیت نمبر 12 آپ کو سنائے گئے۔ اور اس آیت نمبر 12 جو ہے سورۃ تغابن کی، اس سے ملتی جلتی کافی آیات اور بھی ہیں قرآن مجید کی جو اسی مضمون کو بیان کرتی ہیں، لیکن سب سے اہم اور سب سے زیادہ کمپریہنسو جو آیت ہے وہ ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اور صرف رحمت بنا کے اس دنیا میں بھیجا ہے۔ کئی بار ہم یہ سن چکے اور سنا چکے کہ اللہ رب العزت کا بھی سب سے عظیم الشان تعارف جو ہے وہ اس کا رحمان ہونا اور رحیم ہونا ہے، اور اس کی رحمت کس قدر وسیع ہے اس کے ذکر سے بھی قرآن مجید کی آیات بھری پڑی ہیں۔ اللہ رب العزت نے خود دعویٰ کیا ہے کہ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، ہر چیز کو میری رحمت نے گھیر رکھا ہے، اسے ڈھانپ رکھا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کا بھی سب سے بڑا تعارف وہ رحمان اور رحیم ہونا ہے۔ اور جو آیات ہم روزمرہ کی عبادتوں میں، تلاوت قرآن میں، اپنی دعاؤں میں پڑھتے رہتے ہیں، ان میں بھی سب سے زیادہ استعمال کیا جانے والا لفظ وہ اللہ تعالیٰ کا رحمان ہونا، اللہ تعالیٰ کا رحیم ہونا۔ آخر کوئی سبب تو ہے جس کی بنا پر اللہ نے اپنے اس تعارف کو ان لفظوں کے ساتھ روشن کیا ہے، مزین کیا ہے، ہمارے سامنے رکھا ہے کہ دیکھو اصل تعارف میرا یہ ہے، میں دنیا پر مہربانی کرنے والا ہوں، کائناتوں پر رحم اور رحمت نچھاور کرنے والا ہوں، میں ایک مہربان رب ہوں اور میرا یہی کام ہے، میرا یہی تعارف ہے۔ جس مہربان رب نے اپنی پوری کائنات بنائی اور کائنات کو ایک بہت ہی منظم اور اچھے طریقے سے چلا رہا ہے، اگر ان سب میں اللہ کی رحمت کام کر رہی ہے تو یقیناً جو دین، جو نظام اس نے انسانوں کے لیے پسند کیا ہے وہ اس صفت سے خالی کیسے ہو سکتا ہے۔ اس اعتبار سے جب بھی آپ لوگوں کو موقع ملے کسی بھی قرآن کے حکم یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر غور کرنے کا، تو غور کرتے ہوئے بالآخر اسی نقطے پر پہنچنے کی کوشش کی جائے کہ یہ والا حکم جو اللہ کا اور اس کے رسول کا ہے، اس میں رحمت کہاں ہے، اس میں سے رحمت کے عنصر کو تلاش کیا جائے، اللہ کا جو رنگ رحمان اور رحیم کے اندر ہے اس کو تلاش کیا جائے، اور پھر جب یقین ہو جائے کہ اللہ بالکل سچ کہہ رہا ہے، اس کے رسول سچ فرما رہے ہیں کہ اسی میں رحمت ہے، تو پھر اس کو اپنا لینا چاہیے، پھر اس میں کسی شک و شبے میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے اور اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ جو اللہ نے فرمایا سر جھکا کے اسے تسلیم کر لیا جائے،
और पूरे दिल के इत्मीनान के साथ इंसान जो है उस पर अमल करना शुरू कर दे, क्योंकि बुनियाद ही यही है। जिसने इस बुनियाद को छोड़ दिया ना, फिर वो कोई अमल अच्छा कर सकता है और ना किसी इबादत में उसका दिल लग सकता है, क्योंकि उसे यकीन ही नहीं है कि जिसकी मैं बात मान रहा हूँ वो वाकई मेहरबान है कि नहीं है। जबकि अल्लाह तो दावा कर रहा है और ये उसका क्लेम है कि मैं मेहरबान रब हूँ, तुम पर रहम करने वाला हूँ और बेइंतहा रहम करने वाला हूँ और हमेशा हमेशा के लिए जो है ना वो रहमत भेजने वाला हूँ। इसलिए तमाम मुफस्सरीन का इस बात पर इत्तिफाक है कि अल्लाह के ये जो दो लफ्ज़ है ना, रहमान और रहीम, तो रहमान का जो लफ्ज़ है इसमें बेतहाशा और कसरत के साथ माफ़ करना, मेहरबानी करना, रहमत भेजना, ये उसका माना हमें अता करता है। और रहीम के अंदर जो सिफत पाई जाती है ये हमेशा हमेशा के लिए, इंसान के ज़िंदगी का कोई भी मामला हो और कोई भी लम्हा ऐसा हो कि जिसमें वो अल्लाह की रहमत मांगना चाहता हो और उसे देखना चाहता हो, तो इसमें हमेशगी और दवाम पाया जाता है। तो इस एतबार से जिस अल्लाह की ये सिफात हैं कि वो हमेशा मेहरबान है, हमेशा इंसानों पर रहम करना चाहता है और बहुत ज़्यादा मेहरबानी करना चाहता है, और फिर भी अगर कोई शख्स ना माने, जानते बूझते समझते हुए अल्लाह ताला की बातों को और उसके रसूल की बातों को ना माने, तो फिर ये दूसरी आयत जो मैंने आपके सामने सूरह तगाबुन की पढ़ी, ये एक हल्की सी सरजनश है इसके अंदर, और इंसान को आमादा किया गया है सोचने समझने पर। अल्लाह फरमाते हैं कि लोगों, तुम अल्लाह की बात मानो, उसकी इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो। फ़ाइन तवल्लैतुम, अगर तुमने मुंह फेर लिया, यानी अल्लाह की बात से मुंह फेर लिया या रसूल की बात से मुंह फेर लिया, तो फिर क्या होगा? फ़इन्नमा अला रसूलिनल बलाग़ुल मुबीन, तो मेरे रसूल की तो सिर्फ ये ज़िम्मेदारी है कि वो अल्लाह का पैगाम तुम लोगों तक पहुंचा दे। कुरान मजीद उसका एक वसीला है, फिर कुरान को पढ़ के सुनाने वाले उसका एक वसीला है। गोया कि हमारी ज़िम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक, अल्लाह के फरमान के मुताबिक, आपकी ड्यूटी के एतबार से ये रखी गई है कि आप अल्लाह की बात और उसके रसूल की बात पूरे अच्छे तरीके से, सच्चाई के साथ, सदाकत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ लोगों को बता दें। अगर कोई अमल करता है तो अपने भले के लिए करेगा, और अगर कोई नहीं करता तो फिर उसे जान लेना चाहिए कि अल्लाह ताला तो हर चीज़ को बखूबी जानता है, वो बाखबर है, सिर्फ उसकी मोहलत अमल दी हुई ये उसकी तरफ से एक आसानी है इंसानों के लिए, ताकि किसी भी मौके पर अगर कोई फ़र्द हो या जमात हो या गिरोह हो वो संभलना चाहे, या कोई इदारा हो वो संभलना चाहे, तो अल्लाह ताला उसकी ढील, उसकी मोहलत इंसानों को देता रहता है। ये भी उसकी रहमत की अलामत में से एक बुनियादी अलामत है। तो अगर बात नहीं मानोगे तो अल्लाह ताला तो वो जानता है, और रसूल की ज़िम्मेदारी ये है कि वो आप तक अल्लाह की बात पहुंचा दे। इसी तरीके से और कई मकामात पर अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ मेरे रसूल, आप मेरी बात अल्लाह के बंदों तक पहुँचा दें, और आप इन पर दारोगा बना के नहीं भेजे गए, यानी ये ज़बरदस्ती आप लोगों से उस पर अमल नहीं करवाएगा, आपकी ज़िम्मेदारी ये नहीं है। आपकी ज़िम्मेदारी है कि अच्छे तरीके से, माकूल तरीके से, जो बात समझ में आने वाली हो, अक़ल के ऐन मुताबिक हो, वो लोगों को बता दी जाए। सामिन ग्रामी, इस तमहीद को सभी जानते हैं। मैंने जो कहा कि अल्लाह मेहरबान है, हम सब का अकीदा है कि अल्लाह मेहरबान है। मैंने जो कहा कि अल्लाह ने अपने रसूल को फरमाया है कि मेरा रसूल सरापा रहमत है, ये जो वमा अरसलना का इल्ला रहमतिल आलमीन जो है ना, इसका तर्जमा समझने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका तर्जमा समझने की कोशिश करें।
जैसे हम कहते हैं ना ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो अल्लाह के सिवा वाकई कोई माबूद नहीं है। कोई मखलूक, कोई इंसान, कोई फरिश्ता, कोई जिन, कोई ताकत अल्लाह के मुकाबले में ठहर नहीं सकती। किसी को उसके मुकाबले में उसका शरीक बनाते हुए माबूद नहीं बनाया जा सकता। ये अल्लाह ताला का अटल फैसला है, और इसी वजह से अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि जिसने किसी को मेरा शरीक बनाया उसका ये वाला जुर्म जो है ना, ये तो मैंने माफ़ नहीं करना, इसकी उसे ज़रूर सज़ा दी जाएगी। इस एतबार से जिस तरह माना हमें ला इलाह का समझाया गया है, जिस पर हम ईमान रखते हैं, वाकई बिल्कुल वमा अरसलना का इल्ला रहमतिल आलमीन, इसकी तरकीब, इसके कवायद बिल्कुल यही माना देते हैं कि हमने रसूल को सिर्फ और सिर्फ रहमत ही बना के भेजा है, सरापा रहमत। हर हुक्म, हर अमल, हर किरदार, हर पहलू, हर गोशा आपकी सीरत का, आपके हयात का, वो सरापा रहमत है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम सब के लिए रहमत बना के भेजा गया है। अब इसको तलाश करना शुरू करें, अपनी ज़िंदगी के एक एक पहलू से जो है वो उसको देखें, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसके बारे में हुक्म और फरमान और आपका अमल ये देखें, और फिर जायज़ा लें कि इसमें रहमत कहाँ है। चंद बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अज़वाज मुतहरात से एक बार पूछा गया कि आप ये बताइए कि अल्लाह के रसूल घर में कैसे ज़िंदगी बसर करते थे, तो तकरीबन तमाम अज़वाज मुतहरात ने ये फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में होते थे तो घर के कामों में मसरूफ़ रहते थे। कभी झाड़ू दी जा रही है, कभी बर्तन साफ़ किए जा रहे हैं, कभी हंडिया पकाने में मदद की जा रही है, कभी रोटियां बनाने में मदद की जा रही है। जब घर के काम होते हैं तो अज़वाज मुतहरात ने यह ख़बर दी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में घर के फ़र्द की तरह रहते थे और घर के कामों में मदद किया करते थे। और इसी पहलू को आप देख लें, जिस घर में मियाँ और बीवी, बाप और घर के दीगर अफराद वो इस तरह के माहौल में ज़िंदगी बसर करते हैं, उनका हाल क्या होता है, और जहाँ कोई मर्द जाकर एक खूनखार इंसान की तरह हुक्म चलाना चाहता है, ज़बरदस्ती कहकर ये ला के दे दो, वो ला के दे दो, ये बना के दे दो, वो बना के दे दो, एक जाबिर इंसान की तरह, या अपने बच्चों पर वो सख्ती करना शुरू कर देता है ज़रूरत से ज़्यादा, तो उन दोनों घरानों में कौन सा घराना ज़्यादा बेहतर होगा? जिस घराने में बाप घर के फ़र्द की तरह हर चीज़ को देखता है, अपने बच्चों से मशवरा करता है, अपने बीवी का हाथ बटाता है, उसके घरों के कामों में खुद शरीक होता है, वो घर ज़्यादा बेहतर है, वहाँ का माहौल ज़्यादा बेहतर होगा, या जिसमें एक फ़र्द आया और उसके आने की खबर ही के साथ बच्चों के खून खुश्क हो गए, बीवी जो है वो सहम जाती है कि अब पता नहीं क्या क्या जो है वो घर का माहौल बन जाएगा, और डांट डपट होगी किसी की, तो इन दोनों घरों में कौन सा घर ज़्यादा बेहतर है? यकीनन सबका इत्तेफाक होगा, मुझे यकीन है, जो अपने घर में दूसरी वाली हरकत करता भी है ना, वो भी ये समझता ज़रूर है कि ये अच्छी हरकत नहीं है, वो इस बात को मानता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल ज़्यादा बेहतर अमल है, और उस घराने में इख्तिलाफ़ कम से कम होता है जिसमें बाप को फैसला करने से पहले, डिसीजन लेने से पहले, अगर बच्चे बड़े हो गए हैं तो उनसे मशवरा करें, और सबसे पहले तो बीवी से मशवरा लाजिमन किया जाना चाहिए। घर की तमाम ख़वातीन, घर के तमाम अफराद जो बाशऊर हैं, तो उस बाशऊर घराने में शऊर का फैसला कैसे होगा, उसका पता कैसे चलेगा, जब वो किसी भी मसले पर बाहमी मशवरे के साथ मामले को हल करना चाहेंगे। और हम देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में बारहा ऐसा मौका आया कि आपने अपने अज़वाज मुतहरात में से किसी के मशवरे को तस्लीम किया, उसे कबूल किया और अप्रिशिएट भी किया, तो उसका नतीजा ज़्यादा बेहतर निकला। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में बाकायदा
मशवरे का रुझान और उसका माहौल पैदा किया। अब यहाँ रहमत अल्लाह के रसूल की जो बताई जा रही है, आप अपने घरों में इसका जायज़ा लेना शुरू कर दीजिए। मैं इस वजह से इस बात को आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, सिर्फ यही मौजू नहीं है, हर चीज़ इसके साथ मिलती हुई है। हर रोज़ कोई ना कोई ख़बर आ रही है, हर रोज़ कोई ना कोई ख़बर अखबारात में या टीवी चैनल्स पर या सोशल मीडिया में कि बच्चों ने बाप को कत्ल कर दिया, माँ को कत्ल कर दिया, अदालतों में मुकदमा लेके खड़े हो गए, भाई भाई आपस में लड़ पड़े, बहनें आपस में नाराज़ हैं। ये रोज़मर्रा की बात है और तलाक की नस्बत जो है वो हर रोज़ बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है। और उसमें पढ़े लिखे और अनपढ़ इसमें कोई मसला नहीं है, अनपढ़ हैं वो फिर भी अपने घर को किसी न किसी तरीके से संभाल लेते हैं, इंतहाई पढ़े लिखे बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद अफराद वो भी बस एक मिनट लगाते हैं तलाक देने में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बुनियादी तालीमात से वाकिफ़ नहीं है, बुनियादी तालीमात से। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि हम अपने बच्चों का रिश्ता तलाश करना चाहें तो साल भर बाज़ुकात मशवरों में गुज़र जाता है और बहुत सारे अफराद को घरानों को देखा जाता है और ये देखा जाता है कि कौन सा मुनासिब रिश्ता है, लड़का हो या लड़की दोनों, तो साल भर तो शादी के बारे में तो इतना लंबा अरसा मशवरा उसमें सिखाया भी जाता है और किया भी जाता है। तलाक़ देने की बारी आती है तो 5 मिनट नहीं लगते, वो काम कर चुकने के बाद फिर किसी आलिम से किसी मुफ्ती साहब से राबता किया जाता है कि जनाब हमने तो तलाक़ दे दी, अब क्या करें, अब क्या करना है आप लोगों ने। तो इस एतबार से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा सिखाया है उसमें रहमत है और हमने जो तरीक़ा अपनाया है उसमें रहमत नहीं है। ये एक घर की बात नहीं है, मुल्क की बात भी ऐसे ही है, इदारों की बात भी ऐसे ही है, माशरे की बात भी ऐसे ही है। तो हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जहाँ जहाँ नज़रअंदाज किया वहाँ हम मुसीबत का शिकार हुए। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ते का हक़ दिया करो, रास्ते का हक़ है। लोगों ने पूछा या रसूलल्लाह रास्ते का क्या हक़ होता है, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जितने भी उस रास्ते में गुज़रने वाले लोग हों उनके रास्ते में रुकावट ना खड़ी की जाए, यानी रास्ता बिल्कुल ओपन होना चाहिए, आसान होना चाहिए, लोगों की आमद और रफ्त उसके लिए मुश्किलात नहीं पैदा होनी चाहिए। और रास्ते का क्या हक़ है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहाँ कोई ऐसा रास्ता है जिसमें लोग गुज़र रहे हैं और आप उनके साथ कोई मामला आ सकता है, कोई मुलाकात हो सकती है, तो सलाम का जवाब दिया जाए, रास्ते का यह हक़ है। रास्ते को ना रोका जाए और रास्ते में जो लोग भी गुज़रने वाले हों उनके लिए सलामती की दुआ, उनके लिए अच्छा तआरुफ़, उनके लिए अच्छा काम, ये वाला होना चाहिए। ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत, यानी आपकी तालीम में ये वाली रहमत पाई जाती है कि आप जहाँ से भी गुज़रें जो रास्ता भी हो पब्लिक के लिए वो आसान होना चाहिए, उसे बंद नहीं होना चाहिए। अब ये रास्ता किसी महल्ले का हो, वहाँ के कुछ जो है वो गुंडागर्दी करने वाले अफराद वो उसका रास्ता बंद कर दें, किसी चौधरी साहब ने वहाँ पर बैरियर लगा दिया है और वो रास्ता बंद कर दें, किसी मिनिस्टर साहब ने बैरियर लगा दिया है वो रास्ता बंद कर दें, या किसी हुकूमत की तरफ से रास्तों को बंद कर दिया जाए और उसके नतायज देखे बग़ैर, ये जाने बग़ैर किन रास्तों से मरीज़ों ने गुज़रना है, हस्पताल में लोगों ने जाना है, स्कूल इदारों में जाना है, अपने दफ्तरों में जाना है, अपने कारोबारी दुनिया को उन्होंने आबाद करना है, तो रास्ते का हक़ अगर फ़र्द अदा ना करे तो ज़हमत बन जाता है, अल्लाह की रहमत ख़त्म हो जाती है। कोई बड़ा बंदा उसको बंद कर दे तो वह ज़हमत बन जाती है, अल्लाह की रहमत उसमें से निकल जाती है। या कोई हुकूमत करे या कोई गिरोह करे तो सब के सब, मैं इस बात में कोई दूसरी राय नहीं रखता, पूरी दयानत के साथ ये बात कहता हूँ कि इंसानी माशरों में, महज़्ज़ब माशरों में कोई भी हालात जितने मर्ज़ी मुश्किल हो जाएँ,
उसमें आपने जुलूस निकालना हो, आपने हड़ताल करनी हो, आपने कुछ भी करना हो, तो महज़ब दुनिया में ये सब होता है। लेकिन महज़ब दुनिया में रास्ते इस तरह ब्लॉक नहीं किए जाते, हर चौक चौराहा आपने बंद कर दिया है, कोई बंदा गुज़र नहीं सकता ये देखे बग़ैर कि पूरा निज़ाम तालीम ख़त्म हो गया, पूरा दफ्तरों का निज़ाम ख़त्म हो गया, पूरा कारोबारी निज़ाम ख़त्म हो गया, और हुकूमती फ़ैसलों की बुनियाद पर। ऐसी दुनिया है कहीं? सारी दुनिया में हड़तालें भी होती हैं, जहाँ जमहूरियत का निज़ाम है वहाँ पर हड़तालें भी होती हैं, जलसे भी होते हैं, जुलूस भी होते हैं, लेकिन मुतबादिल रास्ते आसान तरीक़ों से लोगों तक पहुँचने का बाकायदा अहतमाम किया जाता है। उन्हें बताया जाता है कि ये 10 रास्ते खुले हैं, आप इसको इख्तियार कर सकते हैं। आप सारे ही रास्ते आहिस्ता आहिस्ता बंद कर दें और एक आध रास्ता मामूली सा कहीं ऐसी जगह पर खोल दें कि जिसकी बिना पर निज़ाम मुअत्तल हो जाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान, इसी पर अमल कर लिया जाए तो अल्लाह के रसूल की रहमतें हमारे पूरे माशरे में आना शुरू हो जाती हैं। और ये सिर्फ हड़तालों और जुलूसों का मसला नहीं है, हर रोज़ रोज़मर्रा के मामले में हम सब इज्तमाही तौर पर इस मरज़ में मुब्तला हैं। जहनों में कहीं ना कहीं कोई खन्नास मौजूद होता है किसी के जहन में, और वह एक खन्नास पूरे रास्ते को जो है वो परेशान करता है। मुझे हर रोज़ ही तकरीबन 30-40 मील का या किलोमीटर्स का फासला तय करना होता है सुबह आते हुए जाते हुए। अब 80 की लेन है, उसमें एक बंदा 40 की स्पीड पे जा रहा है, सिगरेट हाथ में है, बड़े आराम से सुकून के साथ, पीछे सड़क बंद है नहीं है, रास्ता ब्लॉक हो रहा है नहीं हो रहा, उसे कोई परवाह नहीं है। या इसके बरक्स 80 की स्पीड में एक बंदा अचानक 100 की स्पीड से गुजरने की कोशिश करता है, कहीं ना कहीं कोई तसादम कोई हादसा हो जाता है, और फिर तो 1-1.5 घंटा बिल्कुल ज़ाया हो जाता है। सारे दफ्तर सारे रास्ते में जो भी लोग हैं, हज़ारों की तादाद में हर रोज़ लोगों ने आना है और हज़ारों की तादाद में रोज़ ही बंदों ने जाना है, तो अल्लाह के रसूल की रहमत कदम कदम पर दिखाई देती है, कदम कदम पर दिखाई देती है। तो ये रहमत हम इख्तियार कहाँ से करेंगे? सिर्फ ये कह देना काफ़ी नहीं है कि हमने अल्लाह के रसूल की रहमत बना के भेजा। असल ज़रूरत यह है कि आप अलैहिस्सलाम की जो तालीमात हैं उन तालीमात पर गौर किया जाए और फिर उसको अपनाया जाए। अगर मुस्लिम ममालिक में इस पर अमल नहीं किया जाएगा और गैर मुस्लिम ममालिक में इस पर अमल किया जाएगा तो काबिले सताइश तो गैर मुस्लिम होने चाहिए ना। इस एतबार से हर कदम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहमत बना के भेजा है। हम अपनी नालायकी की वजह से, अपनी गुस्ताखियों की वजह से, अपनी जहालत की वजह से, अपनी नादानियों की वजह से उस रहमत को ज़हमत बना देते हैं। इस एतबार से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं वो हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी हैं। अल्लाह ताला ने यही फरमाया कि रसूल का फरमान है कि वो तुम तक बात पहुंचा दे। रसूल ने बात पहुंचा दी। अब ये बात हमें पता चल गई, कम अज़ कम इस मस्जिद में, आज की मजलिस में हर बंदे को ये तो पता चल गया ना कि सड़क पे जाने के बाद अपनी गाड़ी, अपना मोटरसाइकिल किस तरह चलाना है, आज तो पता चल गया ना। अगर इससे पहले नहीं पता था, अगरचे इससे पहले भी पता था, लेकिन आज तो पता चल गया ना। आज के बाद अगर किसी शख्स ने अपनी गाड़ी गलत रास्तों पर लेके गया, किसी के लिए रुकावट बन गई, कोई मुश्किल पैदा कर दी उसने जानबूझकर, महज़ अपने खन्नास होने की वजह से, जहन में एक खन्नास होता है, और छोटे छोटे बच्चे हमारे वो अपनी जान को हथेली पर रख के वालदैन के सामने पेश कर रहे होते हैं कि हम देखो क्या कारनामे अंजाम दे रहे हैं, हाँ, बग़ैर हाथों के या बग़ैर पाँव के मोटरसाइकिल चला रहे हैं। तो इस एतबार से अगर आप लोगों ने अल्लाह के रसूल की इस बात पर अमल कर लिया कि रास्ते का हक़ अदा करना चाहिए, दूसरी बात मैंने आपकी खिदमत में पेश की, अगर आप लोगों ने इस बात पर अमल कर लिया कि घर के माहौल को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, फ्रेंडली रखना चाहिए, दोस्ती वाला रखना चाहिए, रहमत वाला रखना चाहिए, अगर बच्चे बड़े हो गए हैं तो उन्हें अपने मशवरों में शामिल किया जाए, बच्चे छोटे हैं तो उन्हें प्यार और मोहब्बत से समझाया जाए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है। सैयदना अनस फरमाते हैं
कि एक बार मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 साल तकरीबन बिल्कुल छोटे थे आपके घर में आना जाना और आपके खादिमों में आपके ग़ुलामों में से थे, तो अनस ख़ुद बयान करते हैं कि एक बार अल्लाह के रसूल ने मुझसे कहा कि अनस जाओ ये काम करके आओ। मैंने कह दिया मैं नहीं करता, और ख़ुद फरमाते हैं कि मेरी नीयत ये थी कि मैं यह काम कर लूँगा, अल्लाह के रसूल की बात मानूँगा, लेकिन बस वैसी जुमला मैंने कह दिया और गया। तो बच्चे थे रास्ते में खेल रहे थे, मैं भी उनके खेल में शरीक हो गया। थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि किसी ने मेरे कॉलर, मेरे कमीज़ का पिछला हिस्सा उसने पकड़ा, और मैंने पीछे मुड़ के देखा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो आपने फरमाया कि अनस फलां काम कर दिया था तुमने, तो मैंने कहा कि हाँ या रसूलल्लाह मैंने वो काम कर दिया था। फिर आप फरमाते हैं कि मैं 9 बरस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहा, कभी ये मौका नहीं आया कि रसूलुल्लाह ने मुझसे पूछा हो कि अनस ये काम क्यों नहीं किया, ये काम कर लिया है कि नहीं कर लिया। यानी इस बात की नौबत ही नहीं आती, बाहमी मोहब्बत का, मेहरबानी का, शफ़क़त का जो एक रवैया होता है, ये बिल्कुल बचपन से अगर शुरू हो जाए तो बच्चों का एतमाद माँ बाप पर बढ़ना शुरू हो जाता है। वो अपने माँ बाप की बात को आसानी से कबूल करना शुरू कर देते हैं, फिर उनके लिए ज़बरदस्ती नहीं करना पड़ती। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो हमारे छोटों पर मेहरबानी न करे और हमारे बड़ों की इज़्ज़त न करे वो हम में से नहीं है। फरमान तो सभी को याद है ना। अब ये फरामीन याद करने के लिए नहीं है, इसको ज़िंदगी का हिस्सा बनाने के लिए, इसलिए इसको तलाश कीजिए अपनी ज़ात में से। जिस शख्स ने अपने से छोटे या रुतबे के एतबार से कम या तनख्वाह के एतबार से कम या ग्रेड के एतबार से कम किसी बंदे के साथ बदतमीज़ी की, उसे बुरा भला कहा, तो उसने अल्लाह के रसूल की मुखालिफत की, और इसके नतीजे में वो जो घर में रहमत आनी चाहिए थी ना, वो रहमत वहाँ से हट जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और इसे रिवायत करते हैं जनाब अब्दुल्लाह इब्ने मसूद। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद अपने किसी खादिम को जो है वो कोड़ा उठाकर मार रहे थे किसी बात पर, नहीं काम किया होगा उसने या कोई ऐसी बात होगी, तो वो कोड़ा उठा के मार रहे थे। अचानक अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने यह आवाज़ सुनी, कोई कह रहा था कि ए अब्दुल्लाह, अल्लाह की ताकत और अल्लाह की कुदरत तुम्हारी कुदरत के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है। जो तुम्हारी कुदरत इस बंदे पर कोड़ा उठाने की है ना, तुम बड़े थे या तुम्हारे पास रुतबा था या तुम्हारे पास कोई ऐसी चीज़ थी, ताकत थी कि तुमने कोड़ा उठाया और ग़ुलाम को और खादिम को मारना शुरू कर दिया, तो कोड़ा उठाने से पहले, मारने से पहले जान रखना चाहिए कि अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की ताकत तुमसे ज़्यादा है। वो अगर अपने गुस्से में आ जाए तो तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। तो कदम कदम पर आप अलैहिस्सलाम की ये बातें हमें मुयस्सर आती हैं। इसलिए अल्लाह का फरमान बिल्कुल 100% दुरुस्त है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आपको सिर्फ और सिर्फ रहमत बना के भेजा है। अल्लाह भी रहीम है, उसके रसूल भी मेहरबान थे। अगर हमने अपनी मेहरबानियों में कोई कमी देखी है तो वो हमारी अपनी नादानी और नालायकी है। अल्लाह ताला हमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।